हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम इस चैनल में यह देखेंगे कि कैसे बाढ़ आई है हमारे पूरे वर्ल्ड के एक ही नाम है, केरला में। बहुत गंदी वाली बाढ़ आई है। आप खुद देख लो, मैं यूट्यूब में आपको दिखा देता हूँ, आप यूट्यूब से खुद देख लो। केरला को तो गॉड का भी कहते हैं कि वो गॉड का स्थान है केरला को। आप ये वाली वीडियो देख लो। ये 2 मिनट्स रुको, मैं जो मैंने देखी थी वो ही मैं आपको दिखाई देता हूँ। आप प्लीज इसको डोनेशन करो। फ्रेंड्स, ये बंद कर देता हूँ डाटा। ये देख लो। टीवी और अखबारों में हमें अक्सर केरल टूरिज्म का इश्तिहार दिखता है। नीचे लिखा होता है गॉड्स ओन कंट्री, ईश्वर का अपना देश। लेकिन अब जब हमें अखबारों और टीवी में केरल दिखता है तो क्यों दिखता है? क्योंकि वहां पर बहुत बाढ़ आई हुई है और इसके चलते तबाही मची हुई है। कभी हमें हवाई सर्वे करते नेता दिखते हैं, कभी नंबर दिखता है कि केरल के हमारे कितने देशवासी परेशान हैं और कितने मर चुके हैं। इसलिए आसान भाषा में आज आपको बताएंगे केरल की बाढ़ के बारे में। पहला सवाल, बाढ़ कितनी भयानक है? जवाब है बहुत ज्यादा। 94 साल से ऐसी बाढ़ नहीं आई अगर हम केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन की माने तो। इसके चलते केरल में अब तक 186 लोग मर चुके हैं। ये तो जान का नुकसान हुआ। माल का नुकसान कितना हुआ? 8,316 करोड़ रुपए का। लेकिन जान और माल के बीच में जीवित इंसान होते हैं 60,000 के लगभग इंसान, जो रिलीफ कैंप में रहने को मजबूर हैं। उन्हें घर लौटने में देर होगी क्योंकि सूबे की 10,000 किलोमीटर से ज्यादा सड़कें खराब हो चुकी हैं। उनका पेट भी अब दूसरे राज्यों के अनाज से भरेगा क्योंकि 2,574 एकड़ में खड़ी फसल भी तबाह हो गई है। ऐसे में दूसरा सवाल कि ऐसा क्या हो गया जो 94 साल बाद इतनी विकट बाढ़ आई? बाढ़ आई क्यों? एक पंक्ति में जवाब देना हो तो जवाब होगा तगड़े मानसून यानी कि बारिश के चलते। भारत का जो मौसम विभाग है उसके मुताबिक केरल में पिछले 5 साल में ये सबसे तगड़ा मानसून है। कैसे तगड़ा, इसको कैसे समझें? पिछले साल 1 जून से 30 सितंबर मोटा माटी वो समय जब मानसून सक्रिय होता है। इस समय के दौरान केरल में 1,855.9 mm बारिश हुई थी। और इस साल क्या हुआ है कि अभी अगस्त चल रहा है, आंकड़े 1 जून से 10 अगस्त के बीच के हैं और 1,840.52 यानी कि लगभग पिछले साल जितनी बारिश अभी हो चुकी है, जबकि आधा अगस्त और पूरा सितंबर बाकी है। यानी कि कम वक्त में बहुत ज्यादा बारिश हुई है। वैसे भी केरल में ज्यादा बारिश होती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो मानसून आते हैं। पहला मानसून जिसे साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं, जो समंदर से उठता है और पश्चिमी घाटों से टकराता है और केरल समेत दूसरे दक्षिणी राज्यों में बारिश शुरू होती है। ये जून से सितंबर के बीच होता है। फिर आता है नॉर्थ ईस्ट मानसून, यानी कि सब जगह बारिश करके जब मानसून लौटता है, कमजोर हो जाता है लेकिन फिर भी उसमें पानी का पोटास बचा होता है। ये अक्टूबर से दिसंबर के बीच होता है और इन दोनों के चलते केरल में झमाझम झपाट पानी रहता है। लेकिन इस बार पहले ही मानसून में इतना पानी बरस गया है कि सब कुछ बाढ़ में डूब गया है। ऐसे में तीसरा सवाल कि बाढ़ कहां पर आई, कौन से इलाके हैं जो ज्यादा प्रभावित हैं? जवाब है बारिश हुई तो पूरे राज्य में है, लेकिन कुछ जिले हैं जहां पर ज्यादा गंभीर है बाढ़ के चलते स्थिति। ये जिले हैं इडुक्की और कोझिकोड। इसको हम लोग अभी तक कोझिकोड बोलते रहते थे, ये आयन के लिए मशहूर है लेकिन सही उच्चारण कोझिकोड है। तीसरा जिला है मलप्पुरम, चौथा कन्नूर। ये वही जिला है जो पेज 1 पे उत्तर भारत में तब आता है जब वहां पर संघ और कम्युनिस्ट कार्यकर्ता टकराते हैं। पांचवा जिला है वायनाड। ये हम लोग गूगल पे सर्च करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग जब केरल में टूरिज्म के लिए जाते हैं, घूमने जाते हैं, तो यहीं के रिजॉर्ट्स में टिकते हैं। ये ज्यादातर पश्चिमी घाट से लगे हुए जिले हैं और यहीं पर हालत ज्यादा खराब है। खासतौर पे इडुक्की और वायनाड के जो पहाड़ी इलाके हैं
कुछ ज्यादा आ गया पानी। नतीजतन खतरे के निशान से ऊपर पानी चला गया और बांध के गेट एक एक करके खोलने पड़े, 5 गेट खोलने पड़े। अब सिर्फ ये उम्मीद है कि पानी और ना बढ़े, गेट वापस बंद हो, ताकि जो बाढ़ की स्थिति ऑलरेडी है उसमें पानी का इजाफा ना हो, क्योंकि वायनाड और भी कई इलाके हैं जहाँ पे सड़कें बुरी तरह से कट गई हैं, लैंडस्लाइड हो गया है। राहत की बात यह है कि एनडीआरएफ यानी कि नेशनल डिजास्टर रिलीफ फोर्स, इसके जो जवान हैं और सेना के तीनों अंग हैं, वो मुस्तैदी से काम कर रहे हैं। देखा फ्रेंड्स आपने कि कैसे केरला डूब चुका है पूरा, और इसका एक और बात है कि लेवल इसका अप हो रहा है। तो आप प्लीज़ डोनेशन करो। तो अपने आप को देखो कि आप वहाँ पर होते तो आपकी कितनी बुरी हालत होती। आप प्लीज़ उनको डोनेशन करो, मेरी यही सहायता है। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।